नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में। और इस वीडियो में हम करने जा रहे हैं चैट सिम की अनबॉक्सिंग या अनरैपिंग। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जो चैट सिम है वो ऐसे एक एनवेलप में आती है, तो चलिए हम इसे भी अनरैप कर लेते हैं। तो यहाँ पर चैट सिम एक और अच्छी ग्रीन पैकेजिंग के साथ आती है, तो चलिए हम इसे भी अनरैप कर लेते हैं। तो जो चैट सिम है वो 3 अलग अलग साइजेस में आती है, जो वर्ल्ड के किसी भी स्मार्टफोन में फिट हो जाएगी। अब मैं आपको बता दूं कि चैट सिम क्या है। तो चैट सिम आप सिर्फ चैटिंग के लिए यूज़ कर सकते हैं। जब आप इसे सबसे पहली बार ख़रीदेंगे तो ये सिम आपको 2470 रुपये में मिलेगी, जिसमें से 570 रुपये शिपिंग चार्जेस के होंगे एंड उसके बाद 950 रुपये पर ईयर देने पड़ेंगे। जी हाँ, आप इस सिम को चैटिंग के लिए यूज़ कर सकते हैं, पर आप इस सिम से वीडियोस, फोटोज़ और इमोजीज़ नहीं भेज सकते। उसके लिए आपको एक मल्टीमीडिया पैक लेना होगा, जो आपको 950 रुपये में मिलेगा। तो चलिए अब मैं आपको इसे एक्टिवेट करने का प्रोसेस बता देता हूँ। तो सिम एक्टिवेट करने के लिए आपको जाना होगा www.chatsim.com/activate। उसके बाद आपको कुछ डिटेल्स भरनी है, जैसे कि अपना चैट सिम नंबर और सिम कार्ड आइडेंटिफायर, और ये दोनों नंबर आपको आपके चैट सिम के कार्ड पर मिल जाएंगी। तो उसके बाद आपके सामने एक और ब्लैंक आएगी, जहाँ पर आपको एक कूपन कोड भरना है। तो वहाँ पर आप ये वाला कूपन कोड भर सकते हैं। इसकी मदद से आपको 1000 क्रेडिट्स मिल जाएंगे। नेक्स्ट करने के बाद आपको अपनी थोड़ी सी आइडेंटिफिकेशन देनी पड़ेगी, जैसे कि आधार कार्ड की कॉपी या पासपोर्ट की कॉपी, और आपकी सिम 24 घंटे के अंदर एक्टिवेट हो जाएगी। एक्टिवेट करने के बाद आप मोबाइल सेटिंग्स में चले जाइए। उसके बाद मोबाइल नेटवर्क पर क्लिक करने के बाद डाटा रोमिंग को इनेबल कर दीजिए। तो गाइज़, अगर मैं बात करूं क्रेडिट्स की, तो मैंने देखा है कि चैट सिम हमें फ्री क्रेडिट्स भी देती है। हमें कुछ कॉन्टेस्ट में पार्ट्स लेना होता है और उसके बदले में हमें चैट सिम जो है क्रेडिट्स देती है। तो ये एक बढ़िया बात हो सकती है चैट सिम पर। जो इस सिम को पहली बार खरीदने का प्राइस है वो थोड़ा सा ज़्यादा है, जो एक बैड पॉइंट है इस सिम का, जो मैंने आपको पहले भी बताया। और अगर हम बात करें इंटरनेट स्पीड की, तो ये काफ़ी हद तक डिपेंड करता है आपकी लोकेशन पर। तो रिसेंटली जब मैं शिमला गया था तो ये काफ़ी अच्छा चला था, और डिफरेंट लोकेशन पे इसकी स्पीड अप डाउन होती रही। तो मीन्स काफ़ी हद तक जो आपकी लोकेशन है उस पर डिपेंड करती है स्पीड। तो चलिए अब मैं बता देता हूँ कि क्या आपको ये सिम लेनी चाहिए। तो भाई, अगर तो आप बहुत ज़्यादा ट्रैवल करते हो तो ये सिम आपके लिए, और अगर तो आप अपना टाइम ज़्यादा घर पर स्पेंड करते हो और अगर आपके घर में वाईफाई है, तो मुझे नहीं लगता ये सिम आपको लेनी चाहिए। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो ज़रूर से लाइक कीजिए, और अगर आपको कोई भी सवाल हो जाए तो ज़रूर से कमेंट कर दीजिए, और अगर आपने अभी तक हमें सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर से सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो चलिए, जय हिंद, वंदे मातरम।